एक रेगिस्तान में तोता और उसका बच्चा दिन भर मेहनत करके बहुत पैसा कमाते हैं। एक दिन दोनों सोचते हैं, चलो अपने लिए सोने की चेन खरीदते हैं। ये एक सोनार की दुकान पर जाते हैं और एक चमकती हुई सोने की चेन लेकर लौटते हैं। लेकिन तभी अचानक एक लाल तोता उड़कर आता है और उनकी चेन लूट कर ले जाता है। किंतु तोता और उसका बच्चा बहुत मन दुख होता है और रोने लगते हैं और कहते हैं कि अरे, किसी ने हमारा वीडियो लाइक और सब्सक्राइब नहीं किया।